गाइस वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो आज हमारी एनिवर्सरी भाई, और देखो क्या हाल हो रहा है। ये देखो चारों तरफ बर्फ ही बर्फ, देखो कितनी स्नो है। रोहित राठी, कैसा फील हो रहा है बर्फ साफ करके? बर्फ में आके कैसा फील हो रहा है कनाडा में? मैं कभी घूमन नहीं गया इंडिया ते, कभी स्कूल में कॉलेज में बर्फ में मेरी इसकी बहन के मैं से फंसे सारी उम्र बर्फ में रहना। तो आपको ये गुड लक है कि बैड लक है? देखिए कम से कम 7-6 इंच से ज़्यादा है। देखो भाई कितनी बर्फ पड़ रही है, देखो इधर ढेर लगा दिए हैं बर्फ के, और अभी तो स्नो जो है आई रही है। तो भाई ये स्नो स्टॉर्म इन कनाडा। एनिवर्सरी पे गए घूमने, मनाली हैवी स्नोफॉल है। यहाँ डेली हो रहा। क्या लग रहा था? वो कहते नहीं, मम्मी कहती भी मेरे मुंडे नूं तत्ती वाह ना लगे, इत्थे ठंडी बहुत लगती पे माता थोड़ी गर्म लग जाए तो चंगा आ। साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। ये तो जम्मे पे की बनया पिया पजामा उपरों आज स्नो जैकेट ग्लव्स, बुरा हाल होया पिया है। याबू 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 को अच्छा लग रहा है स्नो में। याबू याबू आपको अच्छा लग रहा है स्नो में? You like snow? You like snow? You want to play in snow? ਭੈਣ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਦੀ ਹੈ? 3 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਹੈ। आपको भी 3 साल दी है, इसने 3 साल में बर्फ देखी है और हमने 30 साल में बर्फ देखी है। अरे कहना क्या चाहते हो? ये का क्या है बेटा? ये स्नो है। पक्की मार ले। ये हम है इधर। दो तेरे इसकी देखो गाइस कितने इंच जो है बर्फ पड़ गई है यहाँ पे पीछे से, और अभी भी जो है स्नो हो रही है। देखो छतों पे कितनी ज़्यादा स्नो है। जिंदगी बहुत ज़्यादा मुश्किल है। देखो गाइस कितनी बर्फ पड़ रही है और कितनी ज़्यादा इंच बर्फ पड़ चुकी है। बहुत ज़्यादा ठंड है। आज तो एनिवर्सरी जो है स्पेशल ही होगी है। पहले सारी स्नो साफ करेंगे, फिर कहीं बाहर जाएंगे, गाड़ियाँ निकाल लेंगे। बहुत दिक्कत हो रही है, स्नो जो है ऊपर से डली रही है। देखते शाम को प्रोग्राम कैसा होता है या पोस्टपोन ही होता है, टाइम बताएगा क्योंकि मौसम बहुत ज़्यादा खराब है। जंक्शन, ये देखो, और एनिवर्सरी सेलिब्रेशन। और देखो बुरा होता है स्नो में। रोज लेके आया करना पहले। ओए अबू ठीक है। बीत गया साडा एक होर साल वे, तेरे नाल नाल वे। ना छड्डू साथ तेरा चाहे जो भी हाले, तेरे नाल नाल मैं। तेरा मैनू टोकना ते बड़ा चंगा लग
ਜਿਹਾ ਯਾਰ ਹੋਵੇ ਨਾ ਲੱਕ ਹੁੰਦਾ ਸਭ ਦਾ ਨਾ ਲੱਕ ਹੁੰਦਾ ਸਭ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਸੱਚੀਓ ਉਸ ਰੱਬ ਨੇ याऊ कैसा लगे बेटा केक? याऊ इधर देखो मम्मा की तरफ, कैसा लगा आपको केक? यम्मी? याऊ का बर्थडे था आज? वाह, याऊ का बर्थडे। हर जगह जो है स्नो के सबने अपने ड्राइवे साफ कर दिए, हमने भी। और स्नो के ढेर लग गया। अब हम आ गए घर। जब हम आ गए थे घर एनिवर्सरी सेलिब्रेट करके अपने, और बहुत अच्छा लगा, बहुत मज़ा आया। आपको हमारा ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। मिलते हैं एक नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।